हेलो स्टूडेंट, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा अन्वेक्षक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 एएसओ की स्टूडेंट यहाँ पे इसकी परीक्षा आपकी 6 अक्टूबर को कराई गई थी 2024 में। उसके बाद इसमें इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया था। टाइपिंग टेस्ट सिर्फ एक विभाग में था, उच्च शिक्षा विभाग में था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और इन्होंने शुद्धि पत्र जारी किया गया है, 20 जनवरी को ये आया गया है स्टूडेंट। आप देखेंगे इसको। अब यहाँ पे क्या दिया गया है, देखो यहाँ पे कह रहा है कि एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि अन्वेक्षक कम संगणक सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में समूह ग के अंतर्गत अन्वेक्षक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा के रिक्त 227 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन संख्या यहाँ पे ये दिया गया है। दिनांक 7 फरवरी 2024 को इसका प्रकाशन था, नोटिफिकेशन आया था। उक्त पदों पर चयन के संबंध में विज्ञापन के बिंदु संख्या 14 और उप बिंदु 33 में अभ्यर्थियों को कंप्यूटर संचालन के आधारभूत ज्ञान की परीक्षा एवं जिन विभाग और पदों हेतु संगत सेवा नियमावली में टंकण परीक्षा का प्रावधान है। हर परीक्षा मुख्य परीक्षा यहाँ पर दी गई है और ये जो वस्तुनिष्ठ प्रकार की थी स्टूडेंट, तो प्राप्त अंकों की मेरिट के आधार पर किए जाने का उल्लेख है। तो यहाँ पे स्टूडेंट ये बताया गया है, जब आपने फॉर्म फिल किया होगा तो वहाँ पे देखा होगा कि किस वैकेंसी के लिए टाइपिंग टेस्ट था आपका। अब यहाँ पे क्या होगी, एक मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। मेरिट लिस्ट के बाद क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पे आपका फिर टाइपिंग टेस्ट होगा जिन जिन पोस्टों में ये था। ठीक है, यहाँ पे दिया गया है। अब इसके बाद दिया गया है, इस संबंध में अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा विभाग, ये पहले आ गया था इसका नोटिफिकेशन, कि सेवा नियमावली उत्तराखंड उच्च शिक्षा विभाग समूह ग सेवा नियमावली 2011 के भाग 5 नियम 15(9) एवं 15(12) में उल्लेखित प्राविधान के क्रम में उक्त पद नियमानुसार चयन किए जाएंगे, कह रहे हैं यहाँ पे इसके पॉइंट्स दिए हैं कि विज्ञापन के बिंदु संख्या 14 के उप बिंदु 33 के संबंध में अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा विभाग की संगत सेवा नियमावली उत्तराखंड उच्च शिक्षा विभाग समूह ग तो नियमावली 2011 के भाग 5 नियम 15(12) के अनुक्रम में अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा पद पर चयन हेतु द्वारा लिखित परीक्षा एवं कंप्यूटर टंकण परीक्षा कह रहे हैं, प्राप्त कुल अंकों के आधार पर योग्यता सूची तैयार की जाएगी। तो पहले स्टूडेंट क्या होगा, आपका जो एग्ज़ाम हो गया उसके आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी। मेरिट लिस्ट में जिन बच्चों का नाम आएगा तो फिर उनका टेस्ट होने के बाद फिर सूची तैयार की जाएगी यहाँ पे। उसके बाद देखो इसमें सेकंड वाला दिया है कि अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा विभाग की सेवा नियमावली उत्तराखंड उच्च शिक्षा विभाग समूह ग सेवा नियमावली 2011 के भाग 5 नियम 15 के 9 के क्रम में अन्वेक्षक कम संगणक लिखित वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा 2023 में अन्वेक्षक कम संगणक उच्च शिक्षा विभाग के पदक के सापेक्ष न्यूनतम 40% अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा हेतु बुलाया जाएगा। तो आपने जो एग्ज़ाम दिया था उसमें 40% जिन बच्चों के न्यूनतम 40% भी जिनके नंबर आएगा, जिनका लिस्ट में नाम आएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। फिर ये कह रहा है कि उस पर सिर्फ एक पद था, जो शिक्षा विभाग वाला था, जो उच्च शिक्षा विभाग, उसमें केवल एक पद है के सापेक्ष 6 अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। एक पोस्ट के लिए 6 अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। फिर यहाँ पे कह रहा है कि उच्च पद हेतु हिंदी टंकण परीक्षा 50 अंक की होगी, कह रहा है। तो ये जो होगा 50 मार्क्स का ये होगा और इसमें 1/4 की नेगेटिव मार्किंग होगी स्टूडेंट। तो यहाँ पे पूरा आपका क्या बनेगा, जो आपके टेस्ट हुआ था, पहले एग्ज़ाम हुआ था, उसमें 40% तक जिसके नंबर हैं उन बच्चों का नाम आएगा। उसके बाद क्या होगा, आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और 50 नंबर का ही रहेगा। फिर उसके बाद आपका लिस्ट बनेगी। अब थर्ड वाला कह रहा है कि हिंदी टंकण परीक्षा के संबंध में अंकों का विवरण एवं प्रावधान निम्नवत होगा। तो यहाँ पे देखो, हिंदी टंकण के परीक्षण हेतु 10 मिनट की अवधि में टंकण करने हेतु एक प्रश्न पत्र दिया जाएगा। हिंदी टंकण में कंप्यूटर पर 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की
गति होनी चाहिए, इतनी गति आपकी आवश्यक होगी, ठीक है ना। और यहाँ पे कह रहा है अर्थात यहाँ पे दिया गया है कि 10 मिनट की अवधि में न्यूनतम 667, ठीक है, 667 की डिप्रेशन करने आवश्यक है यहाँ पे, ठीक है। 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा इतनी यहाँ पे दी गई है, तो ये देख लेंगे। और इसमें कह रहा है कि गति प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को 20 अंक दिए जाएंगे। फिर यहाँ पे देखो अंक किस हिसाब से बढ़ते रहेंगे, अगर जिसकी 4000 डिप्रेशन की होगी तो उसे 20 अंक मिलेंगे, 4001 से 5000 में 25 अंक मिलेंगे, और 5001 से 6000 में 30 अंक मिलेंगे, 6001 से 7000 में 35 नंबर मिलेंगे, 7001 से 8000 में 40 मिलेंगे स्टूडेंट नंबर, ठीक है ना। और 8001 से 9000 में 45 नंबर मिलेंगे। अगर 9000 से भी ज़्यादा अगर होगा तो उसकी पूरे 15 मार्क्स इसमें मिलेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पे आप देख लेंगे। फिर उसके आगे दिया गया यहाँ पे नोट करके, कंप्यूटर टंकन परीक्षा हिंदी 50 अंक की होगी, जिसमें 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति अनिवार्य होगी। अर्थात उन अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। 4000 की डिप्रेशन से कम गति प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित नहीं किया जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे आपके अगर स्पीड इससे कम रहेगी तो आपको इसमें इसके लिए वो उत्तीर्ण नहीं होगा फिर, ठीक है ना। तो इसको देख लेंगे अच्छे से, यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे कह रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे उक्त विज्ञापन के बिंदु, अब वो सिर्फ उच्च शिक्षा विभाग का था। अब यहाँ पे जो दूसरी वाली विज्ञापन है इसमें देखो इसका दिया गया है कि संख्या 2 में उपबिंदु 6 पर विज्ञप्ति अन्वेषक कम संगणक सहकारी समिति, बिंदु संख्या 8 में विज्ञापन सांख्यिकी सहायक एवं बिंदु संख्या 9 में विज्ञप्ति अन्वेषण संगणक महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग पद के सापेक्ष लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले अभ्यर्थी की विज्ञापन में परिशिष्ट 2 में संलग्न परीक्षा योजना के अनुसार कंप्यूटर संचालन की आधारभूत परीक्षा ली जाएगी। तो यहाँ पे परीक्षा ली जाएगी स्टूडेंट, वहाँ पे तो टाइपिंग टेस्ट का था, यहाँ पे आपकी परीक्षा ली जाएगी कंप्यूटर का। जो क्या होगा, पहले इसकी जो आपने एग्ज़ाम दे दिया उसके बाद जिसकी लिस्ट बनेगी उनका जिनमें नाम आएगा तो ये इस पोस्ट के लिए, एक तो महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास के लिए है, और दूसरा आपका ये आ जाएगा सहकारी समिति वाला, देख लेंगे विज्ञापन। तो स्टूडेंट इन दोनों पोस्टों के लिए यहाँ पे दिया गया है, इनकी परीक्षा होगी, इसको आप चेक कर लेंगे अच्छे से नोटिफिकेशन में, तो आप ये देख लेंगे स्टूडेंट। थैंक यू।